إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أئذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ہر طرح کی تعریف اس اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبا ہے جو سارے جہان کا اکیلا خالق ہے مالک ہے حاکم ہے رازق ہے جس کے ہاتھ میں پوری دنیا کی بادشاہت ہے اور جو اپنے عرش پر ہوتے ہوئے پوری کائنات کا نظام چلا رہا ہے بعدہ اس کے تمام نبیوں اور رسولوں پر درود و سلام نازل ہوں خصوصاً آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو آخری نبی آخری رسول آخری پیغمبر بنا کر اس دنیا کے لیے بھیجے گئے جن کے بعد اب قیامت تک کوئی نبی آنے والا نہیں ہے محترم حاضرین پچھلے جمعہ کے خطبے میں صحابہ کرام کا مقام و مرتبہ کیا ہے اور ان کے تعلق سے ہماری ذمہ داریاں کیا ہیں اس موضوع پر گفتگو کرنے کا موقع ملا تھا اور آخر میں نے یہ بات کہی تھی کہ اس روئے زمین پر انبیاء کرام کے بعد اگر کوئی مقدس جماعت ہے تو وہ صحابہ کرام کی جماعت ہے جو تمام انسانوں میں افضل اور بہتر ہیں جن کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے رضی اللہ عنہم و رضو عنہم کا خطاب دیا اور تمام کے تمام صحابہ جنتی ہیں آپ کو یہ بات معلوم ہونی چاہیے کہ کسی کو یوں ہی مقام نہیں ملا کرتا ہے اللہ تعالیٰ پہلے آزماتا ہے امتحان لیتا ہے اس امتحان میں اس آزمائش میں جب انسان کامیاب ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو عزت دیتا ہے رفعت اور بلندی عطا کرتا ہے عروج اور ترقی کے منازل طے کرواتا ہے چاہتے سب ہیں کہ ہوں اوج ثریا پہ مقیم پہلے پیدا تو کرو اپنے میں وہ قلب سلیم جب اللہ تبارک و تعالیٰ آزما لیتا ہے اور آزمائش میں انسان کامیاب ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے رفعت اور بلندی عطا کرتا ہے یقیناً صحابہ کرام کی آزمائشیں صحابہ کرام کی قربانیاں ایسی ہیں کہ اگر ان کو تحریر کیا جائے تو کئی کتابیں تیار ہو سکتی
अगर उस पर गुफ्तगू किया जाए तो कई घंटे नहीं, कई दिन नहीं, कई महीने लग सकते हैं, लेकिन एक सरसरी खाका आपके सामने आज के जुमा के खुतबे में मैं पेश करना चाहता हूँ कि सहाबे किराम ने किस कदर कुर्बानियाँ दी। और कोई एक कुर्बानी नहीं, जान की कुर्बानी, माल की कुर्बानी, इज्जत व आबरू की कुर्बानी, वक्त की कुर्बानी, अज़्ज़ा व अक़रबा की कुर्बानी, ऐशो इशरत की कुर्बानी, हर तरह की कुर्बानियाँ सहाबा ने पेश की, तब अल्लाह ताला ने उनको ये मकाम अता किया। सहाबे किराम ने कभी भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब आवाज़ दी तो सहाबे किराम ने कभी तवक्कुफ नहीं किया, सहाबे किराम ने कभी कोई सुस्ती और काहली नहीं की, बल्कि हमेशा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म को बजा लाने के लिए और अल्लाह की रज़ा के लिए हमेशा तैयार रहते थे। एक दफ़ा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान किया कि लोगों, तुम्हारे पास जो है अल्लाह के रास्ते में खर्च करो, तुम्हारे माल की ज़रूरत है। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने सोचा कि इस वक्त हमारे पास माल ज़्यादा है और आज मैं बहुत सारी नेकियाँ कमा सकता हूँ। हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपने घर गए, उनके घर की जितनी जमा पूंजी थी उसको दो हिस्सों में तकसीम किया, एक हिस्सा अपने घर के खर्च के लिए रखा और पूरा एक हिस्सा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में लाकर हाज़िर कर दिया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा तो बहुत खुश हुए कि उमर, आज तो तुमने बहुत माल अल्लाह के रास्ते में पेश किया है। तो हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा, ऐ अल्लाह के रसूल, आज मेरे घर में जितना सामान था मैंने उसके दो हिस्से किए, एक हिस्सा आपकी खिदमत में है और एक हिस्सा अपने घर के लोगों के लिए खर्च के तौर पर छोड़ कर आया। थोड़ी देर के बाद हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हाज़िर हुए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा वो भी बहुत सारा माल लेकर के आए हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत खुश हुए, आपने हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को भी दुआ दी और हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से पूछा कि ऐ अबू बकर, तुम क्या लाए हो? कहा, अल्लाह के रसूल, घर में जो था सब ले आया हूँ, घर में कुछ भी नहीं छोड़ा हूँ। तो इस तरीके से सहाबा ने कोई आधी दौलत, कोई पूरी दौलत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिदमत में पेश किया। कभी भी माल खर्च करने से सहाबे किराम पीछे नहीं हटते। आज हमारी हालत क्या है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हिजरत करके मक्का से मदीना गए, उस वक्त पानी की बहुत परेशानी थी, एक ही मीठे कुएं का चश्मा था जिससे लोग पानी पीते थे, वो यहूदी के कब्ज़े में था, यहूदी मुसलमानों को पानी नहीं देता था। सहाबे किराम ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया कि ऐ अल्लाह के रसूल, हमें पीने के लिए पानी नहीं मिल रहा है, हम क्या करें? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस यहूदी के पास गए और कहा कि तुम अपना कुआँ बेच दो। वो बेचने के लिए तैयार नहीं हुआ, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी तरीके से उसको तैयार किया तो आधा कुआं बेचने के लिए तैयार हूँ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबुई में तमाम सहाबा को इकट्ठा करते हैं और कहते हैं कि मैंने यहूदी से बात कर ली है, वो मीठा कुआं बेचने के लिए तैयार हो गया है लेकिन आधा ही बेचेगा, तो आप लोग उसके लिए कीमत अदा करें। है तो उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु खड़े हुए और कहा कि ऐ अल्लाह के रसूल, ज़रूरत नहीं है, मैं अकेले ख़रीदता हूँ। आधा कुआं खरीद करके मुसलमानों के लिए वक्फ कर दिया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान किया, दस्तूर के मुताबिक आधा कुआं ख़रीदा था आपने, इसलिए एक दिन मुसलमान पानी लेंगे और एक दिन यहूदी के कब्ज़े में रहेगा। लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान किया कि जिस दिन मुसलमानों की बारी है कोई भी पानी ले सकता है। इसका असर इतना ज़्यादा हुआ कि सारे लोग मुसलमानों के दिन जब उनकी बारी थी तो पानी भर लिया करते थे और यहूदी की जिस दिन बारी रहती थी कोई पानी लेने नहीं जाता था। वो मजबूर हो गया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया, कहा ऐ अल्लाह के रसूल, वो आधा कुआं भी मैं बेचने के लिए तैयार हूँ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर मस्जिद नबवी में सहाबा को इकट्ठा किया, कहा वो यहूदी बकिया आधा कुआं भी बेचने के लिए तैयार है। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु खड़े हुए, कहा ऐ अल्लाह के रसूल, मैं वो भी ख़रीदने के लिए तैयार। क्या हमारे दरमियान कोई ऐसा है? अपने आप को ऐसा बनाओ,
جیش الاسرا کے موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کیا کہ دنیا کی سب سے بڑی طاقت کا مقابلہ ہے، لوگوں مجاہدین کے لیے ان کے خرچ کے لیے مال جمع کرو۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 300 اونٹ مہاپالان کے اللہ کے لیے وقف کیا، 300 اونٹ۔ سوچئے صحابہ نے کتنی قربانیاں دی۔ حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکہ کی سب سے مالدار خاتون ہیں، اتنی بڑی تجارت شاید آج کسی مسلمان کے پاس نہیں ہوگی۔ حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ تعالیٰ نے اتنی برکت دی تھی، جب انہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے نکاح کیا، اپنا پورا مال نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے کر دیا اور کہا کہ اے اللہ کے رسول، یہ جو میرا مال ہے یہ آپ کا ہے، آپ جہاں چاہیں جس طرح چاہیں خرچ کریں۔ وہ اللہ کے رسول جن کی حالت یہ تھی کہ شام کو کھائے تو صبح کا انتظام نہیں ہے، صبح کو کھائے تو شام کا انتظام نہیں ہے، حضرت خدیجۃ الکبریٰ سے شادی کروا کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو مالدار بنا دیا۔ اور اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى، ہم نے آپ کو مجبور پایا، ہم نے آپ کو کمزور پایا تو ہم نے مالدار کر دیا۔ حضرت خدیجہ کی شادی سے ان کا سارا مال آپ کے لیے وقف ہو گیا۔ تو صحابہ نے، صحابیات نے کبھی بھی مال خرچ کرنے میں دریغ نہیں کیا، ہمیشہ تیار رہتے تھے۔ ہمیں بھی چاہیے کہ اللہ کے راستے میں ہمیشہ مال خرچ کریں، اللہ کے راستے میں خرچ کرنے سے اللہ مال کو بڑھاتا ہے۔ اسی طریقے سے صحابہ کرام کو جو قربانیاں دینی پڑی، جسمانی قربانیاں بھی تھیں، بڑی قربانیوں کے بعد یہ اسلام ہم تک پھیلا ہے، پہنچا ہے۔ حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کو مؤذن رسول کہا جاتا ہے، امیہ بن خلف کے غلام تھے، حضرت بلال پر بہت ظلم کرتا تھا۔ مسلمان ہونے کی وجہ سے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب دیکھتے تو بہت تکلیف ہوتی تھی۔ کئی بار امیہ بن خلف کو سمجھایا لیکن وہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہوا۔ ایک دن امیہ بن خلف حضرت بلال کو مار رہا تھا، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا، کہا آپ کیا کر رہے ہیں؟ کہا اگر زیادہ ہمدردی ہے تو خرید لیجئے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا قیمت کتنی ہے؟ اس نے قیمت بتائی، فوری طور پر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قیمت دے کر کے حضرت بلال کو خریدا اور خرید کر کے آزاد کر دیا۔ یہی وہ بلال ہیں جن کو پہلے مؤذن رسول ہونے کا شرف حاصل ہوا۔ تو جسمانی قربانیاں بھی بہت دی گئیں۔ حضرت خباب بن عرض رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انمار بنت سبا الخزائیہ، اس کے غلام تھے، یہ بہت مارتی تھی، بہت ستاتی تھی، کبھی کبھی دہکتے ہوئے انگارے پر لٹا دیتی تھی، گرمیوں میں چلچلاتی ہوئی دھوپ میں ریت پر لٹا کر کے اوپر سے بھاری پتھر رکھ دیا جاتا تھا۔ حضرت خباب بن عرض رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں میری پیٹھ جل گئی تھی۔ جب مسلمانوں کے لیے فتوحات کا سلسلہ شروع ہوا، حضرت خباب بن عرض رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی پیٹھ کھول کر دکھایا، پوری پیٹھ سیاہ ہو چکی تھی۔ کسی نے کہا کہ اب تو مسلمان بہت خوشحال ہو گئے ہیں، کیا یہ زندگی بہتر ہے یا وہ زندگی جب آپ کو ستایا جاتا تھا؟ حضرت خباب بن عرض رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا اس وقت اللہ کا نام لینے میں جو مزہ آتا تھا، آج تک ہم اس کے لیے ترس رہے ہیں۔ جب ظلم پر ظلم ہوتا تھا اور اپنے ایمان کا اظہار کرتا تھا، وہ محبت، وہ چاشنی اب نہیں مل رہی۔ میرے بھائیو، صحابہ کرام نے بڑی قربانیاں دی۔ اسی طریقے سے صحابہ کرام نے جو قربانیاں دی ہیں، روحانی تکلیفیں پہنچائی گئی ان کو، ذہنی ٹینشن، ان کو ذہنی ٹینشن میں مبتلا کیا گیا۔ حضرت ابو سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مشہور صحابی ہیں، جب یہ ہجرت کرنے کے لیے مکہ سے نکلے، ہجرت کرنے کے لیے جب نکلے تو مکہ کے لوگ ان کے پاس پہنچے، کہا یہ مال جو آپ نے کمایا ہے یہ مکہ میں کمایا ہے، اس کو ہم نہیں لے جانے دیں گے، پورا مال چھین لیا۔ حضرت ابو سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہ مال مکہ والوں کے حوالے کر دیا۔ اس کے بعد اپنی بیوی حضرت ام سلمہ اور بیٹے سلمہ کو لے کر کے آگے بڑھے۔ جب ان کے سسرال والوں کو معلوم ہوا تو سسرال والے آ گئے، کہا ابو سلمہ تم کو جانا ہو تو جاؤ، لیکن میری بیٹی کو نہیں لے جا سکتے ہو۔ ان لوگوں نے بیوی کو چھین لیا۔ اب حضرت ابو سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اکیلے سفر کر رہے ہیں، اکیلے ہجرت کر رہے ہیں، کتنی تکلیف ہوئی ہوگی۔ لوگوں نے مال چھین لیا،
बीवी छीन ली। हज़रत अबू सलमा के ससुराल वालों ने जब बीवी को छीन लिया, अबू सलमा के ख़ानदान वालों को मालूम पड़ा तो उन लोगों ने कहा तुमने अपनी बेटी छीन ली है तो हमारा पोता हमारे हवाले कर दीजिए। तो अबू सलमा मदीना जा रहे हैं, उम्मे सलमा अपने मायके में हैं और बच्चे को उसके ददियाल में कर दिया गया, दूध पीता हुआ बच्चा। आप तसव्वुर करें ये कैसा घराना था, कितनी तकलीफ। बीवी अलग तड़प रही है, शौहर अलग तड़प रहा है, मासूम बच्चा अलग तड़प रहा है, तीनों को अलग अलग कर दिया गया। कितना जहनी टॉर्चर किया गया, कितना रूहानी तकलीफ पहुंचाई गई, लेकिन सहाबे किराम ने अल्लाह की रजा के लिए बर्दाश्त किया, सब कुछ कुर्बान किया अल्लाह को राजी करने के लिए। इसलिए मेरे भाइयों, हमेशा हमारे अंदर ये जज्बा होना चाहिए कि हम अल्लाह की रजा के लिए हर तरह की कुर्बानी देने के लिए तैयार हो जाए। एक अंसारी खातून थी, ग़ज़वे उहुद के मौका पर इनका बाप, इनका बेटा, इनका शौहर, इनके भाई सारे लोग शहीद हो गए। सोचिए कितनी तकलीफ हुई होगी, एक बाप का साया सर से उठ जाना कितना कितना तकलीफ दे होता है। बाप के बाद शौहर, जो अपने बीवी के लिए सबसे बड़ा सुतून होता है और बीवी शौहर के सहारे पूरी जिंदगी गुजारती है, शौहर की भी शहादत हो गई। जवान बेटा भी अल्लाह के काम आ गया, जवान भाई भी अल्लाह के काम आ गया, बाप भी, बेटा भी, शौहर भी, भाई भी, सारे लोग शहीद हो गए। फिर भी ये खातून कितनी हिम्मत के साथ खड़ी हुई है। जब इनको मालूम हुआ कि इनके सारे लोग अल्लाह के रास्ते में काम आ गए हैं, ये मदीने से बाहर निकल गई, और जो भी मदीने से वापस, जो भी जंग से वापस आता ग़ज़वे उहुद से, उससे पूछती कि भाई क्या हाल चाल है, जंग का क्या हाल है, तो कहा जंग तो अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान जीत लिए हैं, लेकिन तुम्हारे बाप शहीद हो गए हैं, तुम्हारे भाई शहीद हो गए हैं, तुम्हारा बेटा शहीद हो गया है, तुम्हारा शौहर शहीद हो गया है, कितनी तकलीफ हुई होगी। हमारे यहाँ कितनी ख़वातीन बैठी हैं, जवान बेटा, शौहर, बाप, भाई की जुदाई कोई बर्दाश्त कर पाएगा? अगर किसी घर में एक से दो मैयत एक साथ निकल जाए तो पूरी घर की मैयत निकल जाती है, इतनी तकलीफ होती है। लेकिन ये खातून पहाड़ों के जैसा ईमान रखने वाली अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में पूछती हैं, कहती नहीं अल्लाह के रसूल बाहयात। और जैसे ही आपका चेहरा उस खातून के सामने आता, पुकार उठी कुल्लु मुसीबतिन बादक जलल, अगर आप हैं तो हर मुसीबत हम बर्दाश्त कर सकते हैं। बाप भी, बेटा भी, शौहर भी, बिरादर भी फिदा, ऐ शहीदी तेरे होते हुए क्या चीज है हम। अल्लाह की रजा के लिए हर तरह की कुर्बानी देने के लिए ये सहाबे किराम और सहाबियात हमेशा तैयार रहते थे। ना सिर्फ माल की कुर्बानी दी, ना सिर्फ रूहानी तकलीफें पहुंचाई गई, बल्कि सहाबे किराम ने अपने ख्वाहिशात की भी कुर्बानियां दी, अपने जज्बात और एहसासात की भी कुर्बानियां दी। एक दफ़ा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान करवाया कि लोगों जंग के लिए निकलना है, जिहाद के लिए निकलना है। एक सहाबी जिनका नाम हज़रत हंजला है और रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, अभी नई नवेली शादी हुई है, अपनी बीवी से उन्होंने रात में हम बिस्तरी की है, शबे ज़फ़ाफ़ मनाया है, सुबह को ऐलान होता है, गुसल करने का मौका नहीं मिला। हजरत हंजला रजी अल्लाह तआला अन्हु जिहाद के लिए निकल जाते हैं और अल्लाह के रास्ते में काम आ जाते हैं, शहीद हो जाते हैं। सहाबे किराम ने जंग खत्म होने के बाद लोगों, मुसलमानों की लाशों को इकट्ठा किया। हजरत हंजला रजी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में अल्लाह के नबी सल्लम ने पूछा कि हंजला कहाँ है? सहाबा ने कहा कि ऐ अल्लाह के रसूल, हमने पूरा मैदान ढूंढ लिया है लेकिन हजरत हंजला की लाश हमें नहीं मिली। अल्लाह के नबी सल्लम ने फरमाया कि उनको फरिश्ते गुसल दे रहे हैं। अल्लाह अकबर, सही हदीस, गसीलुल मलाइका कहा जाता है। हजरत हंजला को फरिश्तों ने गुसल दिया। सहाबे किराम कहते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब ये बात हमने सुनी, हमें तरद्दुद हुआ कि आखिर इतनी बड़ी फजीलत कैसे मिली, फरिश्तों ने कैसे गुसल दिया। कहते हैं उनके घर पहुंचे, तहकीक किया गया तो उनकी बीवी ने बताया कि उन्होंने हमारे साथ हम बिस्तरी किए थे, अभी नई नवेली
शादी हुई थी, मैं उनकी नई नवेली दुल्हन हूं, लेकिन उनको गुसल करने का मौका नहीं मिला, हालत जनाबत में ही चले गए और अल्लाह के रास्ते में उन्होंने अपनी जान दे दी। नतीजा क्या हुआ? अल्लाह ताला ने उनके मकाम व मर्तबे को बुलंद किया, फरिश्तों ने गुसल दिया। तो इस तरीके से सहाबा ने हर तरह की कुर्बानियाँ पेश की। अगर एक एक कुर्बानी का तस्करा किया जाए मेरे भाइयों, बहुत बहुत सारे वाकयात, सैकड़ों वाकयात मिल सकते हैं, लेकिन मैं एक आईना दिखाना चाहता हूँ। मैं आपको एक सरसरी तौर पर सहाबे किराम की कुर्बानियों का एक खाका पेश करना चाहता हूँ कि किस तरीके से सहाबे किराम ने अपनी हर चीज़ को कुर्बान कर दिया, अपने वक्त की कुर्बानियाँ दी। कैसी कुर्बानियाँ? हज़रत अबू हुरैरा से पूछिए, हदीसों के सबसे ज़्यादा रवायत करने वाले, सबसे ज़्यादा हदीस बयान करने वाले हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, गरीब सहाबी हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मस्जिद नबवी की बुनियाद रखी तो उसी वक्त आपने एक चबूतरा बनाया जिसका नाम सुफ़ा है, और इसका मकसद ये था कि गरीब सहाबा जो नए मुसलमान होते हैं यहाँ आएंगे, इस चबूतरे पर क़याम करेंगे, यहाँ तालीम हासिल करेंगे, उनके लिए खाने का पीने का कोई इंतज़ाम नहीं था। मेरे भाइयों, जब भी ये वाकया मैं बयान करता हूँ, अक्सर कहा करता हूँ कि हर मस्जिद में तालीम का इंतज़ाम ज़रूरी है, हर मस्जिद में तालीम का इंतज़ाम ज़रूरी है। तालीम, ये मस्जिद सिर्फ नमाज के लिए नहीं बनाई जाती है, बल्कि कौम के नौनिहालों को यहाँ से दीन के लिए आरास्ता व पैरास्ता किया जाता है। आज भी मक्का मुकर्रमा में, मदीना मुनव्वरा में, मस्जिद हराम में, मस्जिद नबवी में इल्मी हलके लगे रहते हैं। जो हजरात जाते हैं हज और उम्रे के लिए, उन्होंने देखा होगा कई हलके लगे रहते हैं। मस्जिदों को आबाद रखा जाए, तिलावत कुरान से यहाँ की फिजाएं गूंजती रहें, ये मकसद होता, उन मकासद में से एक मकसद है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद नबवी पर एक चबूतरा बनाया जिसका मकसद था कि गरीब सहाबा यहाँ आएँ, यहाँ क़याम करें और तालीम हासिल करें। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, मैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से चिमटा रहता था, हमेशा आपके साथ लगा रहता था। किसी ने पूछा कि लोग बहुत सारे सहाबा थे, लेकिन जितनी रवायतें आपने की हैं किसी और ने नहीं की हैं, इसकी क्या वजह है, क्या सबब है? तो हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा कि लोग मुख्तलिफ कामों में मशगूल रहते थे, कोई तिजारत में, कोई ज़राअत में, लेकिन मैं अपना पूरा वक्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत के लिए वक्फ कर दिया था, मैंने अपना पूरा वक्त तालीम हासिल करने के लिए वक्फ कर दिया था, पूरा वक्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में लगाता था। और हालत ऐसी होती थी, कभी कभी कई कई दिनों तक खाना नहीं मिलता था, पानी नहीं मिलता था। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, पोजीशन ये थी कि मैं मस्जिद नबवी के कोने में पड़ा रहता था, लोग समझते थे कि मैं सोया हुआ हूँ, हालांकि मैं सोया नहीं रहता था, मेरे ऊपर गशी तारी हो जाती थी, मुसलसल भूखे रहने की वजह से मैं बेहोश हो जाया करता था। अल्लाहु अकबर, पेट पर पत्थर बांध करके सहाबा इकराम ने इस इस्लाम की आबियारी की है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बेहोश हो जाया करते थे मुसलसल भूखे रहने की वजह से, कई कई दिनों तक खाना ना मिलने की वजह से, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से चिमटे रहते थे हदीसों को याद करने के लिए। जिस तरीके से हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसों को सबसे ज़्यादा रवायत किया, अगर ख़वातीन की बात की जाए तो अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा पहले नंबर पे हैं जो सबसे ज़्यादा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसों को रवायत करने वाली हैं। सफ़र में, हज़र में, खलबत में, जलबत में हमेशा आपके साथ रहती थी, जिसका मकसद ये था कि नबी की बातों को कोट किया जाए, ज़्यादा से ज़्यादा नबी की बात को लोगों तक पहुँचाया जाए। और ऐसी मुबल्लगा, ऐसी फ़कीहा, ऐसी मुहद्दिसा, ऐसी मुफस्सिरा, मेरे भाइयों, आज तक किसी ने नहीं देखा। हालत ये थी हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की, अनहा की फ़काहत की, कि सहाबे इकराम, बड़े बड़े सहाबे इकराम जब किसी मसले में फंस जाया करते थे तो इस खातून के पास रुजू किया करते थे, बड़े बड़े सहाबा अम्मा आयशा के पास रुजू किया करते थे, और हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा उस मसले का हल बताया करते थे, अपना सब कुछ वक्फ किया था। एक सहाबी का वाकया है, उनकी वफात का वक्त जब करीब हुआ तो उन्होंने एक हदीस को
نہیں سمجھ سکے وہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آدمی جس لباس میں انتقال کرتا ہے اسی لباس میں اٹھایا جاتا ہے. تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ وہ صحابی جب انہوں نے اس حدیث کو پڑھا تو سوچا کہ میری موت کا وقت قریب ہو گیا ہے. انہوں نے ایک نیا جوڑا کپڑا سلایا, بہترین نفیس قسم کا کپڑا سلایا اور اس کو زیب تن کیا. کیوں؟ تاکہ اس کپڑے میں جب میں انتقال کروں گا تو قیامت کے دن جب اٹھوں گا تو کیا کروں گا, ایک نئے کپڑے میں, نفیس کپڑے میں اٹھایا جاؤں گا. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ بات معلوم ہوئی تو حضرت عائشہ نے کہا اللہ ان پر رحم کرے, اللہ ان پر رحم کرے. انہوں نے حدیث کا مفہوم نہیں سمجھا. ارے قیامت کے دن تو سب ننگے اٹھائے جائیں گے, قیامت کے دن سب لوگ ننگے اٹھائے جائیں گے, کسی کے جسم پر کوئی کپڑا نہیں ہو. یہاں جو حدیث میں ذکر کیا گیا ہے لباس کا, یہاں سے مراد ہے کہ وہ کس حال میں انتقال کیا. اگر ایمان کی حالت میں انتقال کیا ہے تو گویا کہ ایمان کا لباس ہے, اور کفر کی حالت میں انتقال کیا ہے تو اس کے پاس کفر کا لباس. جس حالت میں انتقال کیا ہے اسی حالت میں اٹھایا جائے, یہ ہے مفہوم. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت سارے صحابہ اور صحابیات آپ سے باتیں سیکھنے کے لیے ہمیشہ کوشاں رہتے تھے. ایک صحابی ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور کہا کہ اے اللہ کے رسول, میں ہمیشہ محنت کرتا ہوں, تجارت کرتا ہوں, رات دن بھاگ دوڑ کرتا ہوں, لیکن میرا بھائی ہے وہ محنت نہیں کرتا. کہا تمہارا بھائی کیا کرتا ہے؟ کہا وہ آپ کے پاس رہتا ہے. کہا آپ کیا کرتا ہے؟ کہا آپ کے پاس رہتا ہے, آپ کی باتوں کو سنتا ہے, میں اکیلا محنت کرتا ہوں اور وہ کچھ نہیں محنت کرتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا بات فرمائی, اللہ اکبر. آپ نے فرمایا تم جو محنت کرتے ہو اور تمہیں جو فائدہ ہوتا ہے تمہارے اسی بھائی کی بدولت ہوتا ہے, جو اپنے آپ کو دین کے لیے, علم کے لیے وقف کر کے رکھا ہے. میرے بھائیو, اللہ کے راستے میں اپنے آپ کو لگانا, دین سیکھنے کے لیے, تعلیم سیکھنے کے لیے تعلیمی حلقوں میں بیٹھنا, یہ بہت ثواب کا کام ہے. صحابہ کرام نے اس کو کیسے کیا آپ سوچ سکتے ہیں. یہ دو تین واقعات میں نے آپ کے سامنے بیان کیے. اسی طریقے سے صحابہ کرام نے سب سے بڑی قربانی جو کی وہ جان کی قربانی. دنیاوی اعتبار سے انسان سب سے زیادہ جس چیز کی حفاظت کرتا ہے جان, جان نہ جانے پائے, سب کچھ چلا جائے, جان کو آخری وقت میں انسان جان بچانے کی فکر. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ جب آپ پر ایمان لائے تو انہوں نے اپنی جان کی بھی فکر نہیں کی. میں نے پچھلے جمعہ کو بتایا تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب صحابہ سے مشورہ لیا جنگ کے موقع پر تو صحابہ نے کیا کہا تھا کہ اے اللہ کے رسول آپ تیار ہو جائیے, ہم آپ کے حکم پر گردن کٹانے کے لیے تیار ہیں, ہم موسیٰ کی قوم نہیں ہیں. انہوں نے کہا تھا اذهب انت وربک فقاتلا ان هاہنا قائدون, اے موسیٰ جاؤ تم اور تمہارا رب لڑو, ہم یہی بیٹھ کر تماشا دیکھیں گے, ہم وہ نہیں ہیں, آپ ہم کو حکم دیں گے ہم گردن کٹانے کے لیے تیار ہیں. اور صحابہ کرام نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کتنی جنگیں لڑی, کتنے صحابہ شہید کیے گئے. میرے بھائیوں, یہ کتابوں میں محفوظ ہے. تو صحابہ نے ہر طرح کی قربانی, یہاں تک کہ اپنی جان کی بھی قربانیاں دی. غزوہ احد کے موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابی آئے, انہوں نے کہا کہ اے اللہ کے رسول اگر اس وقت میں کافروں کی صفوں میں گھس جاؤں اور میں شہید کر دیا جاؤں, میں قتل کر دیا جاؤں تو میں کہاں جاؤں گا؟ تو اللہ کے رسول نے فرمایا جنت میں جاؤ گے, جنت میں جاؤ گے. صحیح بخاری کی حدیث ہے, صحابی کے ہاتھ میں کھجور تھا, انہوں نے وہ کھجور پھینک دیا, کہا یہ کھجور کھانے میں دیر ہو جائے گی, کھجور پھینک دیا, تلوار اٹھائی, کافروں کے صفوں میں گھس گئے اور مقام شہادت حاصل کر لی, شہید کر دیے گئے. میرے بھائیوں, صحابہ کرام کبھی دریغ نہیں کرتے تھے, کبھی جان سے نہیں ڈرتے تھے, جان, مال, عزت, آبرو سب کچھ قربان کر دیا تھا. صحابہ کرام نے ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اسی طریقے سے دین کے لیے, اللہ کی رضا کے لیے قربانیاں پیش کرنے کے لیے تیار رہیں. جس طریقے سے صحابہ کرام نے قربانیاں پیش کی ہیں, صحابیات بھی پیچھے نہیں رہی ہیں.
सहाबियात भी पीछे नहीं रही हैं, बल्कि मैं ये कहूँ कि इस्लाम की खातिर सबसे पहले अगर किसी ने खून बहाया है अल्लाह की रजा के लिए, इस्लाम की रिफात और बुलंदी के लिए और कलमे की लाज रखने के लिए, तो एक खातून है जिनको दुनिया हज़रत सुमैया के नाम से जानती है। कौन नहीं जानता हज़रत सुमैया को? अबू जहल बहुत जुल्म करता था इनके ऊपर, और मकसद यही था कि नबी के बात का इनकार कर दो, लेकिन हज़रत सुमैया ने कहा मेरी जान चली जाए लेकिन मैं दीन को छोड़ने वाली नहीं हूं। मेरे भाइयों, अल्लाह ने तौहीद में इतनी ताकत रखी है कि अगर तौहीद इंसान के दिल में बस गया तो इंसान के खून के एक एक कतरे में सरायत कर जाता है, और इंसान दुनिया की हर मुसीबत झेलने के लिए तैयार हो जाता है, लेकिन अपने आप को तौहीद से और ईमान से अलग करने के लिए तैयार नहीं होता। हज़रत सुमैया एक बूढ़ी खातून, एक बूढ़ी खातून, इतना जुल्म किया गया, इतना सताया गया, इतना मारा गया कि दीन इस्लाम से फिर जाएं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनकार कर दें और फिर से कुफ्र के अंदर वापस आ जाएं। हज़रत सुमैया ने कहा मेरी जान चली जाए लेकिन मैं तौहीद से फिरने वाली नहीं। दो ऊंटों में दोनों पैरों को बांध दिया गया, दो ऊंटों को दो मुखालिफ सिमतों में हाँक दिया गया, हज़रत सुमैया के जिस्म के दो टुकड़े हो गए, जान दी हुई उसी की थी। हक तो यह है कि हक अदा ना हुआ, जिस तरीके से सहाबे किराम ने जान की, माल की, इज्जत व आबरू की कुर्बानियां दी हैं, सहाबियात ने भी वो कुर्बानियां दी। हज़रत खुबैब इब्ने आदी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास चंद लोग आए और कहा कि ऐ अल्लाह के रसूल, हमारा पूरा कबीला मुसलमान होना चाहता, हम चाहते हैं कि 70 कारियों को आप हमारे साथ भेज दें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 70 कारियों को उनके साथ भेज देते। उन लोगों ने बेवफाई की, वो 70 बड़े बड़े कुर्रा, बड़े बड़े हुफ्फाज को उन्होंने कत्ल कर दिया। हज़रत खुबैब बिन अदी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और एक दो सहाबी बाकी बचे। बाद में इनके लिए एक वक्त रखा गया कि इनको सूली पर चढ़ाया जाएगा। हज़रत खुबैब बिन अदी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को सूली पर चढ़ाया गया। सूली पर चढ़ाने से पहले इनसे पूछा गया कि आप आखिरी ख्वाहिश क्या है? कहा मैं दो वक्त की दो रकात नमाज पढ़ना चाहता हूँ। अल्लाह अकबर। कहा मैं दो रकात नमाज पढ़ना चाहता हूँ। हज़रत खुबैब बिन अदी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उस तख्ते पर जहाँ पर उनको सूली दी जाने वाली थी, उसी तख्ते पर अपनी जिंदगी की आखिरी नमाज पढ़ी, दो रकात नमाज पढ़ी, मुख्तसर नमाज पढ़ी। मेरे भाइयों, कितनी कितनी अच्छी शहादतें हुई हैं ये। उसके बाद दो रकात नमाज पढ़ने के बाद जब उनको सूली पर चढ़ाया गया, एक शख्स धारदार हथियार लेकर के उनके जिस्म को चीरता है, उनके दिल के पास चुहोता है और कहता है अभी भी तुम दीन का इनकार कर दो, मोहम्मद की रिसालत का इनकार कर दो। तख्ते दार पर चढ़े हुए हैं, फांसी गले में लगी हुई है, जिस्म को चीरा जा रहा है, दिल को कुरेदा जा रहा है। खुबैब बिन अदी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं ऐसी सौ जानें इस्लाम के नाम पर कुर्बान हैं। मेरे भाइयों, इस्लाम कुर्बानियां चाहता है, ऐसे ही नहीं होता है। चाहतों से और ख्वाहिशात से जन्नत नहीं मिला करती है। अगर हम चाहते हैं कि दुनिया में हमको इज्जत मिले, रिफात और बुलंदी मिले, तो सहाबे किराम की इस तारीख को दोहराना होगा, हर तरह की कुर्बानी देने के लिए तैयार रहना होगा। अरे ये तो कुर्बानियों की बात करते हैं, सहाबा ऐसे भी थे जिनको कफन तक नसीब नहीं हुआ। हज़रत मुसाब बिन उमैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु सबसे पहले मुअल्लिमे रसूल हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना में सबसे पहले जिस शख्स को अपना नायब मुअल्लिम बनाकर भेजा, यही मुसाब बिन उमैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको मदीना भेजा, जाओ दीन की तबलीग करो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत करने से पहले मुसाब बिन उमैर ने मदीने की राह को हमवार कर दिया था, वहाँ की फिजा को हमवार कर दिया था। यही मुसाब बिन उमैर हैं रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, ग़ज़वे उहुद में शहीद हो गए। लाशों को इकट्ठा किया गया,
कफन की तैयारी की गई। कहते हैं हज़रत मुसअब बिन उमैर के पास कुछ भी नहीं था, कुछ भी नहीं था, एक छोटी सी चादर थी। जब उनके सर को ढांका जाता था तो पैर खुल जाता था, जब पैर पे डाला जाता था तो सर खुल जाता था। आज बहुत सारे लोग कितने कपड़े अपने मैयत को देते हैं और कैसे कैसे कपड़े देते हैं। सहाबा दुनिया से चले गए, कफन भी नसीब नहीं हुआ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कुछ सहाबा है, कहा अल्लाह के रसूल मुसअब बिन उमैर के पास कपड़े नहीं हैं, कफन का इंतजाम नहीं है, सिर्फ एक छोटी सी चादर है जो उनके जिस्म के लिए नाकाफी है। जब उनके सर को ढांप दिया जाता है तो पैर खुल जाता है, और अगर पैर पे डाल दिया जाता है तो सर खुल जाता है। इमाम कायनात मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सर को ढांप दिया जाए, सर को ढांप दिया जाए और पैरों पर घास डाल दिया जाए। अल्लाहु अकबर। सहाबा इस हाल में दुनिया से रुखसत हो गए कि पूरा कफन भी नहीं मिल सका। हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि मैं मुसअब बिन उमैर रजी अल्लाह तआला अन्हु की वो शहादत का और तजहीज़ व तकफीन का वो मंजर याद करता हूँ और आज के दस्तरखान को देखता हूँ तो ऐसा लगता है कि हमारी नेकियों का बदला कहीं अल्लाह ने दुनिया में तो नहीं दे दिया, कहीं आखरत में महरूम तो नहीं हो जाएंगे। मेरे भाइयों, ये सहाबे किराम की मुख्तसर कुर्बानियां हैं जो मैंने आपके सामने पेश की हैं। ये मैंने क्यों पेश की, इसलिए कि सहाबा मेयार हैं, सहाबा मेयार हैं। हमें अपने आप को सहाबा की तरह बनाना है। फइन आमनु बिमिस्लि मा आमनतुहुम बिही फकद इहतदौ, अगर तुम भी उसी तरह ईमान लाओ जैसे कि सहाबा का ईमान है तो तुम हिदायत पे आ जाओगे। इसलिए सहाबा हमारे मियार हैं। सहाबा की जिंदगी का एक एक पहलू, एक एक लम्हा, एक एक कुर्बानी ये हमारे लिए आइडियल और नमूना है। हम अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला इन नफूस कुदसिया की खिदमात को कबूल फरमाए और हम तमाम को इनके नक्शे कदम पर चलने की तौफीक इनायत फरमाए। हमारे अंदर भी वो जज्बा और उस तरह की वलवला और जोश और तड़प अल्लाह ताला हमारे दिलों में पैदा फरमाए। अल्लाह जब तक दुनिया में रखे इस्लाम पर कायम रखे, खात्मा हो तो ईमान बिल खैर पर हो। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन आमीन।